एक कुत्ता घर के किचन में घुस जाता है। वहाँ एक टेबल पर चॉकलेट केक रखा होता है। केक की खुशबू इतनी लाजवाब होती है कि कुत्ता खुद को रोक नहीं पाता और केक पर झपट लेता है। लेकिन जैसे ही वह केक खाता है उसे जोर से छींक आ जाती है। छी छी छी। असल में वह चॉकलेट नहीं, मिर्ची वाला प्रैंक केक था। कुत्ता इधर उधर भागने लगता है, ज़बान बाहर निकालकर पानी ढूंढने लगता है। एक बच्चा दौड़कर उसके लिए पानी लाता है। कुत्ता पानी पीकर चैन की सांस लेता है। पर इस सब हंगामे के बाद भी किसी ने अब तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।